क्या आपको पता है फिल्म मेकर्स कहाँ से फ्री में साउंड इफेक्ट्स लाते हैं? चलिए आज मैं आपको बताती हूँ। पहला है बीबीसी लाइब्रेरी। इसमें 33,000 प्लस साउंड इफेक्ट्स हैं। इनका यूज करके आप अपनी वीडियोस को इफेक्टिव और एडवांस लेवल बना सकते हैं। सेकंड है फ्री साउंड ORG। ये भी बीबीसी की तरह है, इसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स हैं, वो बिल्कुल फ्री। उसका यूज करके आप अपनी वीडियोस को एडवांस लेवल पे बना सकते हैं। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। जय हिंद।